अरे भाई आपको क्या हो गया? इतना नाराज क्यों है? कुछ बोलिए भाई। अब सुबह से फेसबुक में भी ऑनलाइन नहीं है आप। फेसबुक का नाम भी लेना, तेरा पिछला आता तो गुस्सा से तेरा मुंह से निकल दूंगा मैं। फेसबुक का नाम भी मत ले, गुस्सा आ रहा है मेरे को, गुस्सा। क्यों, कुछ हो गया क्या भाई? बोलो ना। तेरे को जानना है मेरे से क्या हुआ? कल का बात था। खाना खा के मम्मी पापा और मैं एक साथ बैठा हुआ था, मैं फोन चला रहा था। उसके बाद क्या जी, सुबह से देख रहा हूँ आप एक ही पेज पे बार बार दिख ही रहे, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या आपको? ना आज का कोई न्यूज़ खराब है क्या? आज सुबह से मैं न्यूज़पेपर देख रहा हूँ पर मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इधर में फ्रंट पेज में लिखा हुआ है कि आज सोशल मीडिया का बस से बाप ने बेटे का पाँव तोड़ दिया। क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है सोशल मीडिया में ऐसा क्या है जो ऐसा हो रहा है सब कुछ? अरे बेटा रघु, तू क्या कर रहा है इधर? माँ मैं फेसबुक चला रहा हूँ, तो मैं फेसबुक में दोस्तों कुछ वीडियो भेजा है ना, वो दिख रहा हूँ। इसकी माँ की बंद होता। ओह नो। बेटे कैसी आवाज है जो जान पिछला जैसा लग रहा है मेरे को? कैसी आवाज पापा, मेरे को सुनाई नहीं दिया कुछ भी। आगे होगा किसी खुद से नहीं पता। तेरे फोन से ये आवाज निकला, तेरे को पता नहीं? झूठ बोलता है, बेशरम भी है तू। मेरे को झूठ बोलेगा? मुझे पता था तू मेरा इज्जत डुबाएगा। जैसे पापों से बेटा निकला तो कभी सुधरेगा नहीं। अब तुम मेरे को बीच में क्यों डाल रहे हो? तुम्हारी प्यारी से लटला से बेटा है ना, ये तोतले, मारो इसको। और आई बड़ी माँ बनने के लिए बोल रहा है जिसे पापा से कि काम मैं अकेला किया था, रात में तो दोनों मिलकर किया था, तभी नहीं पैदा हुआ। आज रात को तो मैं देख ही लूंगा तेरे को। मेरे पापा ने मेरे को इतना मारा मैं इतना मारा। मैं खो के बबून के साथ बैठा हूँ ना, तू नहीं बोलेगा मैं तेरा भाई हूँ, तू बोलेगा मैं बबून के जाति का हूँ। कंट्रोल भाई, कंट्रोल। इसको मतलब क्या है? ऐसा जाना जरूरी है क्या? समझ में नहीं आता है। जी कंट्रोल भाई, कंट्रोल कंट्रोल। गुस्सा मत करो, सब ठीक हो जाएगा। आप लोग भी सुनो, ऐसा वीडियो ज्यादा मत करो। वीडियो देखने से ना एयरफोन लगाओ, नहीं तो वॉल्यूम डाउन करो, वरना फंस जाओगे तुम लोग। सबका मम्मी पापा ने एक ही सेम नहीं होता है।